बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसमें हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कॉफ़ सिरप, जिसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जब हमें फ्लू हो, खांसी हो, नज़ला हो, बुखार हो, छींकों का आना हो, नाक का बहना हो या बंद हो, गले की खराश हो, सर और बदन का दर्द, बेचैनी और बेआरामी हो, तो ये सिरप पीने से फ़ौरन आराम आ जाएगा। ये सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये आपको हर मेडिकल स्टोर से आसानी मिल जाएगी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसकी प्राइस की। दोस्तों, इसकी पाकिस्तान में ऑलमोस्ट प्राइस है 82 रुपीस। ये आपको हर मेडिकल स्टोर से आसानी मिल जाएगी। यही रही इसके बारे में इंफॉर्मेशन। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।